देख सकते हैं कि मेरे पास एक होम थिएटर है और इसमें जो दोस्तों प्रॉब्लम है उसमें होता क्या है कि एक चैनल में आवाज़ नहीं आता है और एक में आता है, और आता भी है तो क्लियर साउंड नहीं आता है। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे होम थिएटर जो है बिल्कुल ऑन है, यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे देख सकते हैं बैक में इसमें जो है आवाज़ एक में क्लियर आता है और एक में क्लियर नहीं आता है। तो चलिए हम पहले इसका साउंड चेक कर लेते हैं कि कौन से पिन में हमारा आवाज़ क्लियर नहीं आता है। तो यहाँ पे हम सिंपली इसको ऑन कर लेते हैं और यहाँ पे हम इसका कार्ड रीडर लगा लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है, और यहाँ पे जो बूफर बज रहा है वो भी फटाफट आवाज़ निकल रहा है दोस्तों। तो चलिए हम इसको अब चेक करते हैं जैक का। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑडियो इनपुट है और ये ऑडियो आउटपुट है। तो हम एक एक जैक को चेक करेंगे क्योंकि ये डुअल चैनल का ही होता है, तो इसमें 4 चैनल, एक चैनल पे 2 स्पीकर यूज किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे ये इस वाले चैनल पे हमारा काम नहीं करता है। जैसा कि देख सकते हैं इसमें क्लियर साउंड नहीं आता। यहाँ पे स्पीकर है, एकदम फटा हुआ आवाज़ आता है, देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों में बिल्कुल फटा हुआ आता है और इस दोनों में बिल्कुल क्लियर साउंड आता है। इसमें भी साउंड आता है लेकिन उतना साफ नहीं आता है, और बहुत सारे कमेंट आ रहे थे इसी प्रॉब्लम के बारे में। तो आज हम इसी के बारे में रिपेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ पे ऑफ कर लेंगे और इस होम थिएटर को हम खोल लेते हैं फटाफट। तो यहाँ पे मैंने सारा स्क्रू खोल लिया है। अब हम इसको ढक्कन को खोलते हैं। तो यहाँ पे ये अंदर वाला पार्ट आपको दिख रहा होगा, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये अंदर वाला भाग है। और यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं आप, एक यहाँ पे जो ब्रिज रेक्टिफायर के लिए 2 कैपेसिटर यूज किया जाता है। यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं उसमें से एक कैपेसिटर बिल्कुल तरह से फट चुका है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। उसके वजह से भी ये आवाज़ आता है और नहीं आता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए यहाँ पे हम फटाफट इसको हम फिर देख लेंगे कि यहाँ पे और कोई डैमेज तो नहीं है। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये कैपेसिटर बिल्कुल तरह से फट चुका है। तो चलिए फटाफट हम इसको चेंज कर लेते हैं और उसके बाद हम देखते हैं कि हमारा ये स्पीकर का जो आउटपुट होगा उसमें हमारा जो ख़राब साउंड आ रहा था वो कैसा आएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम फटाफट हम सेम वैल्यू का इसका लगा देंगे। तो यहाँ पे जो इसका वैल्यू होगा दोस्तों 2200 UF और 25 वोल्ट होगा। तो हम इसमें जैसे कि देख सकते हैं 4700 UF 25 वोल्ट लगा सकते हैं। आप इसमें 2200 UF भी लगा सकते हैं। तो चलिए फटाफट हम इस कैपेसिटर को चेंज करते हैं, फिर हम इसको देखते हैं कि हमारा ये कैसा आउटपुट निकालता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने कैपेसिटर को चेंज कर दिया है। अब हम इसका हम साउंड देखते हैं कि हमारा क्या वो प्रॉब्लम ठीक हो गया है या फिर से वैसा ही इसका साउंड है। तो फिर से हम साउंड को चेक कर लेते हैं क्योंकि कैपेसिटर की वजह से भी जो हमारा आईसी होता है वो अच्छा से काम नहीं करता है। तो चलिए हम इसका फिर से चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसमें सॉन्ग चालू हो चुका है और फिर हम यहाँ जैक में इसको लगाते हैं। लेकिन फिर भी इसमें दोस्तों इसमें जो कैपेसिटर लगाने के बाद जो हमारा साउंड है, जो पहले वाला जिसमें सही बजता था लेकिन साउंड क्लियर नहीं आता है, उसमें साउंड क्लियर आ रहा है, लेकिन लेफ्ट वाले चैनल में अभी भी वैसा ही साउंड आ रहा है जैसा पहले आता था। तो अब हम इसमें क्या करना होगा दोस्तों कि जिस चैनल से हमारा जो ख़राब साउंड निकल रहा है उसका हम देख लेंगे कि कौन सी आईसी यहाँ हमारे यहाँ से वायर जो जाता है यहाँ पे आउटपुट के लिए, कौन सी आईसी पे हमारा वायर जाती है। तो उसको हम आईसी को चेक कर लेंगे। तो बहुत ही सिंपल है दोस्तों आईसी को चेक करना। तो सबसे पहले इसका जो
उस वाले जिसमें से नहीं बज रहा है उसका आईसी ये वाला दोस्तों है। यहाँ पे प्रिंट गया हुआ इसका, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे ये। ठीक है दोस्तों, तो उसको हम फटाफट आईसी को चेक कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे आईसी को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे इसको हम रख लेंगे इस तरीक़ा से। अब हम मल्टीमीटर को हम कॉन्टिन्यूटी वाले पॉइंट पर पॉइंट कर लेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्टिन्यूटी पर रख के। और हमें करना क्या दोस्तों कि इसमें जो सप्लाई है उसको हमको कट कर देना है, और यहाँ पे मैंने इसका कट कर दिया है। और रेड वाले को हमें इस हीटसिंक पे लगाना है, जो कि हमारा ये 3 नंबर पिन का है। ठीक है, ये इसी के साथ कॉमन होता है। तो यहाँ पे हम सिंपली एक हम हीटसिंक के साथ टच कर लेंगे और हम इसको साइड में रख लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे यहाँ पे इसका जो वैल्यू होगा। चलिए हम इसको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हमारा कॉन्टिन्यूटी पे है और यहाँ पे, और हम इस आईसी को चेक करेंगे। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट वाले पिन पे हमारा रीडिंग होकर फिर से गायब हो जाता है। यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं रीडिंग होकर फिर से गायब हो जाता है। फिर दूसरे नंबर पिन पे हम इसको टच करते हैं तो फिर से हमारा यहाँ पे वही होता है जो कि पहले नंबर पिन पे होता है, और 3 वाला कॉमन होता है। और 4 नंबर पिन हमारा भी गलत कर रहा है, और 5 नंबर भी हमारा ये सिर्फ सही कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये आईसी खराब है। और जैसा कि देख सकते हैं पहला पिन में रीडिंग करके हट जाता है, और फिर दूसरे आईसी जो हमारे यहाँ पे सही है उसमें हम टच करते हैं तो यहाँ पे हमारा रीडिंग 600 के आसपास में शो कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा आईसी खराब है। यहाँ पे रीडिंग आता है और चला जाता है। तो फटाफट चलिए हम इसको चेंज कर लेते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं कि हमारा साउंड कैसा आता है। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आईसी को चेंज कर दिया है। यहाँ पे जैसा कि ये पहले वाला आईसी है जो कि बिल्कुल ख़राब हो चुका है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें जो आईसी यूज होती है 2030 यूज होती है दोस्तों। इसमें 3 आईसी का नंबर 2030 ही होगा। तो यहाँ पे मैंने आईसी को चेंज कर दिया है और चलिए हम इसका अब साउंड चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है। अब हम इस जैक को लगा के देखते हैं। जिसमें हमारा साउंड नहीं आता था इसमें नहीं आता था। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें साउंड आ गया बिल्कुल। वो आईसी खराब था इसलिए इसमें साउंड नहीं आता था। अब देख सकते हैं चारों में बिल्कुल अच्छा सा आवाज आ रहा है दोस्तों। तो इस तरीक़ा से आप साउंड प्रॉब्लम का रिपेयर कर सकते हैं। ज़्यादातर साउंड प्रॉब्लम जो होती है वो आईसी की वजह से ही होती है। ठीक है दोस्तों, तो आप आईसी को चेंज कर लीजिएगा तो वो आपका काम करना स्टार्ट कर देगा फिर से। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें, और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद।